हेलो फ्रेंड्स, वेलकम बैक टू शानिस टीमी डायरी। मैं आई थी अपनी कैट को लेके पोलैंड क्योंकि उसकी तबीयत ख़राब थी। हम इनके पोलैंड के डॉक्टर भी बहुत अच्छे थे और इन्हें मेरी कैट का अच्छे से ट्रीटमेंट भी किया। आई एम वेरी हैप्पी विद दैट बिकॉज मेरी कैट कहीं आउट गई थी और वो हाउस की कैट है, तो उसे इंजेक्शन भी लगाया, बहुत ज़्यादा चीज़ें, उसकी चेकअप भी किया और उसका ट्रीटमेंट भी किया। मुझे कुछ टाइम में पहली बार ऐसा क्लिनिक मिल रहा है जहाँ पेट्स का ख्याल रखा जाता है और उसका ट्रीटमेंट दिया जाता है। मुझे जो है ना कैट फूड सैंपल भी मिला। आई एम हाईली रिकमेंडेड विद दैट। लोकेशन एयरपोर्ट रोड कोयटा। थैंक यू। डोंट फॉरगेट टू लाइक, सब्सक्राइब एंड शेयर। अल्लाह हाफिज़।